बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नॉट बीन फीलिंग वेल द लास्ट टू थ्री डेज एंड सॉरी टू हैव मिस्ड द क्लास ड्यू टू दैट एंड आई विल बी डिस्कसिंग मोस्ट ऑफ द थिंग दैट आई डिस्कस्ड इन द लास्ट लेक्चर ऑन फ्राइडे। I'll try to catch up with the time and reduce some new ideas, but some gaps in the during the last lecture will be filled in this lecture. Have I started recording? Yes. One of the important concepts that we introduced last time was basis of a vector space, and we defined that if V be a vector space, then any finite non-empty subset of V, we name it V, containing vectors V1, V2, up to Vm, and indicating a finite number of vectors all belonging to V, make a set of that. Now this set V is said to be a basis of vector space if it satisfies these two conditions. That is, V is a linearly independent set, that means these vectors are all linearly independent, and the span of B, that is the set of all linear combination of B, is equal to the whole vector space B, then this set is called a basis set. These vectors are called basis vectors. We discussed the examples in R2. We talked about what are standard bases. 1, 0, 0, 1 type of bases are standard, and we know that if we make from these two vectors a determinant, the value of the determinant is non-zero, that shows its linear independence, and every vector in R square is a linear combination of these two that we have been demonstrating time and again. So these two form a basis set for R square, but there can be other basis sets. Any pair of two vectors in R square that is linearly independent, check through the determinant test, non-zero determinant, and then spanning set, check by taking linear combination of these two vectors, equating it to any arbitrary vector of R3. If this system equation yields a unique solution, that means B is representable in terms of x, y as this, and A is representable by this. So you choose any x, y in R2, and you will find the unique linear combination in terms of finding out the values of A and B. We will be using this term A and B as coefficients of basis vectors, and later on we also call them coordinates of any vector relative to this arbitrary basis. So we see that this any two vectors in R2 form the basis if they are linearly independent. A single vector like 2, 3 is linearly independent but cannot expand the whole R2. Because if you make the linear combination of this vector, that will all be points on a line that is generated by this vector all that is along this vector. Three or more vectors, if you consider, so we see that in R2, more than two vectors are not linearly dependent. We cannot test using the determinant because we don't have a square system. So we go for finding out the case whether this system of homogeneous equations that we have made out of these three vectors, A times this plus B, B times this plus C times this is equal to zero. If it has only trivial solution, these vectors will be independent. If non-trivial exists, they will be linearly dependent. So the point was to
has two aspects. One, in R2, more than two vectors cannot be linearly independent, and if you test them, then you will find non-trivial solutions to the corresponding homogeneous system equation that is formed by these three vectors, by the linear combination of these three vectors equated to 0, 0, 0. In R3, we discussed that a single vector cannot generate the whole vector space R3. Single vector always generate a line, chai R2 mein ho, chai R3 mein ho. So, single vector cannot form a basis. Two non-parallel vectors through origin generate a subspace of R3, which is a plane, and it also does not generate the complete R3. Yes, in R3, we need three non-coplanar, aise teen vectors jo ke ek plane pe na ho, through origin. Ye non-coplanar three vectors can generate R3. The standard basis of R3, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. If I consider three non-coplanar vectors, this. And we check for the linear independence and spanning at the same time using AV1 plus AV2 plus AV3 is equal to 0. Not 0, sorry, XYZ. So that makes a system equation that put into matrix form as this. When we reduce it, if every column has a leading element, that is an indication ke coefficient matrix ka determinant 0 nahi hai, that means linearly independent. At the same time, value of C, value of B, and value of A are obtained in terms of X, Y, Z. So whenever you choose any X, Y, Z, you will find the corresponding coefficients A, B, C. That means every point X, Y, Z in R3 is a linear combination of these three vectors. So that means these three vectors span the whole R3. Now, in this case, if I consider, for example, okay, I'll talk about that later on. Dimension of vector space was the other idea that we discussed last time. I discuss an example here to elaborate more upon the concept of dimension of a vector space. After mentioning R square is two dimension, because dimension is defined as what? Let V be a vector space and B be a finite non-empty subset of V. It is called basis of V. It is a basis of V. The number of vectors or order of V in any basis of V is same and is called dimension of V. Any basis, that means abhi maine is example mein ye ek arbitrary three non-coplanar vectors liye the aur maine dekha tha ki ye basis ban gaye. Isi tarah main koi aur teen non-coplanar vector lunga, so they will also form a basis. So any three non-coplanar vectors so make a basis of R3. So a vector space can have many bases, but every basis set that any vector space has all have same number of vectors, and that number is called the dimension of the vector space. R2 mein koi bhi do non parallel vectors jo hain, they can be a basis. So you cannot choose any three vectors which are not parallel in R2. We can, but they will not be linearly independent, and they may span the whole R3, but more than two vectors cannot be linearly independent. So therefore don't form. So any basis that is formed of R2 is has two vectors, and that is why R2 is two dimension, R3 is three dimensional. So I should be writing down it as
3. The set of all polynomials of degree up to 2 is 3-dimensional, जिसके basis vectors 1x x square है. They are like standard basis. Now we have added. I have added an example in this part, which was not there last time. You find the dimension and basis of the space spanned by these 4 vectors. Note that these 4 vectors are from what space? They are from R3. 4 vectors, each having components, 3 components. So R3 ke vectors hain ye 4. और हमने ये जो 4 वेक्टर्स लिए हैं, हमने देखना ये है कि इस इन 4 वेक्टर्स से जो स्पेस स्पैन हो रही है वो किस डायमेंशन की है. सो फॉर दैट व्हाट वी हैव एक्चुअली डन के a टाइम्स b1 प्लस b टाइम्स b2 प्लस c टाइम्स b3 प्लस d टाइम्स d4 is equal to xyz. That means मैं स्पेनिंग भी साथ साथ चेक करूँगा, लीनियर इंडिपेंडेंस भी साथ साथ चेक करूँगा. सो यूजिंग दिस इक्वेशन, v1 इज 1, 2, 3, v2 इज 4 माइनस 1, 1, v3 इज 3 माइनस 3 माइनस 2, v4 इज 10, 2, 8. सो हम जब इस सिस्टम इक्वेशन से मैट्रिक्स इक्वेशन बनाएंगे, तो वी विल हैव फर्स्ट कंपोनेंट इन द फर्स्ट लाइन ऑफ ईच वेक्टर, सेकंड कंपोनेंट इन सेकंड रो, थर्ड वेक्टर कंपोनेंट इन द थर्ड रो, एंड देन रिड्यूस द सिस्टम एंड आफ्टर रिडक्शन वी फाइंड आउट दैट इन द कॉलम ऑफ ए वी हैव अ लीडिंग एलिमेंट, इन द कॉलम ऑफ बी वी हैव अ लीडिंग एलिमेंट, बट इन द कॉलम ऑफ सी वी डोंट हैव अ लीडिंग एलिमेंट, in the column of D we don't have a leading element. Besides tc row puri zero ho gayi hai. Agar system ne consistent hona hai to hamare paas is reduction process mein ye jo element aaya hai, this element should be zero. Aur jab hum is pure expression ko simplify karte hain to ye equation of plane aa jati hai. इसका मतलब जो 4 वेक्टर्स हमने सेलेक्ट किए थे, इन 4 वेक्टर्स से एक प्लेन बन रहा है. द गिवन वेक्टर स्पैन द स्पेस व्हिच इज अ प्लेन दिस, दस द स्पेस स्पैन स्पैन बाय द गिवन वेक्टर्स इज 2-डायमेंशनल. प्लेन इज अ 2-डायमेंशनल थिंग. एन अल्टरनेट वे ऑफ ट्रीटिंग द सेम प्रॉब्लम, अभी हमने सिर्फ स्पेस स्पैन जो है वो मालूम, और हम इसको 2-डायमेंशनल इसलिए कह रहे हैं कि ये स्पेस जो आई है वो एक प्लेन फॉर्म कर रही है. मैंने इन 4 में से कितने लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर्स हैं इसको अभी चेक नहीं किया. यस देर इज एन इंडिकेशन हियर दैट रैंक of coefficient matrix is 2. I can say that the space is 2-dimensional or plane a 2-dimensional object hai, hum no jante hain pehle se. But what are the two vectors that are spanning this plane? To wo main is equation se bhi nikal sakta hu aur vectors ko dobara independently consider karun. Pehla vector pehli row, dusra vector dusri row, tisra vector tisri row, chautha vector chauthi row, and then reduce this matrix, and I find that only first 2 rows survive, next 2 vectors or next 2 rows, last 2 rows vanish. Iska matlab hai jo 4 vectors the unme se sirf 2 linearly independent hai, only 2 vectors are linearly independent jo ke pehle aur dusre hain. And you can see that this vector third one is just a difference of v2 and v1. v2 minus v1 से ये बनाया था मैंने, और ये भी मैंने इन्हीं दोनों से बनाया है. 4 plus 1 is 5, 5 into 2 10, -1 plus 2 is 1, 1 into 2 2, 3 plus 1 4, 4 into 8.
ये दोनों वेक्टर्स जो हैं वो इन दो पे डिपेंडेंट हैं, सिर्फ ये दो वेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं. सो आवर स्पेस स्पैन इज स्पैन बाय दीज टू वेक्टर्स. हम जो स्पेस स्पैन हमें मिलती है उसको हम अगर हमें गिवन वेक्टर्स में से लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर्स मालूम हो जाएं तो उनके सारे लीनियर कॉम्बिनेशन बनाकर हम वो स्पेस लिख सकते हैं जो कि इन दो वेक्टर्स से जनरेट हो रही है, स्पैन हो रही है. उसके अलावा हम जो पिछली ट्रीटमेंट में जो हमारे पास प्लेन की इक्वेशन आई थी जिससे हमने कहा था कि स्पेस स्पैन इज अ प्लेन एंड इट्स टू डायमेंशनल, हमारे इंडिपेंडेंट वेक्टर्स नंबर जो है वो भी दो ही है, दैट इज ऑल्सो इंडिकेट टू डायमेंशन. प्लेन को अगर हम एक सिस्टम इक्वेशन ट्रीट करें एक इक्वेशन इन थ्री अननोन्स, डेफिनेटली जेड इज आर्बिट्री, वाई इज आर्बिट्री, एक्स इज इक्वल टू दिस, और जिस तरह से हम इन्फिनेटली मैंने सोल्यूशन लिखा करते थे तो एनी वेक्टर इन आर थ्री इज रिटन एज अ लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ दीज टू. सो दिस इज नॉट एनी वेक्टर, दिस इज अ वेक्टर ऑन द प्लेन दैट वी हैव ऑब्टेन्ड हियर. सो दिस इज द वे वी कम टू नो दैट किसी भी मैंने एक सेट ऑफ वेक्टर्स दिया हुआ है और हमने देखना कि इससे क्या कौन सी स्पेस स्पैन हो रही है. सो दीज आर द वीज, इन गिवन वेक्टर्स में से कितने वेक्टर्स इंडिपेंडेंट हैं एंड दैट गिव यू द डायमेंशन ऑफ द स्पेस स्पैन बाय दीज वेक्टर्स. एक और चीज़ जो लास्ट टाइम मैंने स्किप की थी, कोऑर्डिनेट्स रिलेटिव टू अ बेसिस. तो ये एक एग्जांपल है जिसमें हमने कहा है कि ये तीन वेक्टर्स हैं, हमने देखना ये कि ये तीन वेक्टर्स आर थ्री को स्पैन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं. अगर ये कर रहे हैं तो ये आर थ्री के बेसिस भी बन रहे हैं या नहीं बन रहे. डेफिनेटली इफ दे स्पैन आर थ्री दे शुड बी लीनियरली इंडिपेंडेंट इन ऑर्डर टू बिकम बेसिस. तो तीन वेक्टर्स हैं, अगर वो स्पैन कर रहे हैं तो डेफिनेटली लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे. चार वेक्टर्स भी आर थ्री को स्पैन कर सकते हैं लेकिन वो उस सूरत में कि जब उन चार में से तीन लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं. इसके बाद हमसे हमने एक चीज पूछी गई है कि इफ दे डू फाइंड कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस वेक्टर रिलेटेड टू दिस बेसिस, दिस इज समथिंग दैट वी हैव बीन कंसिडरिंग फ्रॉम अ डिफरेंट परस्पेक्टिव कि लीनियर कॉम्बिनेशन है कि नहीं है, और लीनियर कॉम्बिनेशन है कि नहीं है कि उसमें हम क्या करते थे, ए टाइम्स फर्स्ट प्लस बी टाइम्स सेकेंड प्लस सी टाइम्स थर्ड इज इक्वल टू दिस, और फिर ए बी सी की वैल्यू निकालते थे. वो जो ए बी सी की वैल्यू निकालते थे उन्हीं को अब हम कोऑर्डिनेट्स कहेंगे रिलेटेड टू दिस बेसिस. तो गिवन वेक्टर्स की लीनियर इंडिपेंडेंस सेक्शन में क्योंकि तीन वेक्टर्स तीन तीन कंपोनेंट के हैं, स्क्वायर मैट्रिक्स बन रहा है तो डिटरमिनेंट निकाला, नॉन जीरो आया तो दैट इज लीनियरली इंडिपेंडेंट. उसके बाद स्पैनिंग के लिए हम ये तरीका इस्तेमाल करते हैं कि लीनियर कॉम्बिनेशन इज इक्वल टू एनी आर्बिट्री पॉइंट ऑफ एक्स वाई जी, उसको रिड्यूस करते हैं. अगर हर कॉलम में लीडिंग एलिमेंट आता है तो हम कहते हैं कि लीनियरली इंडिपेंडेंट भी हैं. और उसके बाद हम ने इससे पहले भी ये काम किया है कि सी कैन बी रिटन एज अ फंक्शन एक्स वाई जी, बी कैन बी रिटन एज अ फंक्शन ऑफ एक्स वाई जी, ए कैन बी रिटन एज अ फंक्शन All derived from this. कि ये last row बता रही है कि C is equal to this whole thing divided by 9, B is equal to this minus 3 by 7 into the value of C obtained, and finally A will be X minus 2 times this C and minus 3 times this B. मैंने इसको complete नहीं किया, we have done it before. A, B, C are written as a functions, linear functions of x, y, z. जैसे ही आप x, y, z choose करेंगे आपको corresponding a, b, c मिल जाएंगे, which will be the coefficients in this linear combination and which we will be calling components of this vector in relative to this basis. लेकिन हमने काम जो है अलग से किया है और हमने कहा कि भाई ये vector 4, 5, minus 2 इन तीन वेक्टर्स का लीनियर कॉम्बिनेशन है कि नहीं है, और अगर है तो फिर वो जो लीनियर कॉम्बिनेशन में कोफिशिएंट्स ए बी सी हैं उनकी वैल्यूज जो हैं उनको हम कोऑर्डिनेट्स कहेंगे और एक नई टर्मिनोलॉजी नोटेशन इंट्रोड्यूस करेंगे. तो राइटिंग डाउन दिस लीनियर कॉम्बिनेशन
equal to 4, 5 माइनस टू, हमने सिस्टम ऑफ इक्वेशन का मैट्रिक्स फॉर्म लिखी, उसको रिड्यूस करके सी बी और ए की वैल्यू निकाली, और फिर इस लीनियर कॉम्बिनेशन में ए की वैल्यू 11/7, बी की वैल्यू -19/35 और सी की वैल्यू 8/5 जो हमने हासिल किए वो रख के वेरीफाई किया कि ये इसके बराबर है कि नहीं है। एंड 11/7 इंटू 1 -19/35 इंटू 3 प्लस 8/5 इंटू 2 कम्स आउट टू 4 एंड द रेस्ट आर ऑल चेक्ड। सो वी से दैट द वेक्टर 4, 5, 7 इज अ लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ दीज वेक्टर्स विद व्हाट कोफिशिएंट्स ए बी सी हुज वैल्यूज आर हियर 11/7 -19/35 8/7। And this same sentence that I have just spoken in common language, if 4, 5, minus 2 is a linear combination of these three vectors with values of a, b, c obtained as this, isko briefly kehne ke liye hamara jo tarika hai wo ye hai. If 4, 5 minus 2 is a linear combination of vectors in the set B with coefficients these. Ye jo numbers hain, these are coordinates of this relative to B. Ye humne indicate kiya hai relative to B. So 11/7 -19/35 8/5 are coordinates of 4, 5, -2 with respect to or related to basis B. इससे पहले हम इस जो ओरिजिनल वेक्टर 4, 5, -2 है इसके कंपोनेंट्स या कोऑर्डिनेट्स 4, 5, -2 कंसीडर करते थे, मगर ये जो कोऑर्डिनेट्स हैं दीज कोऑर्डिनेट्स आर रिलेटिव टू व्हाट, दीज कोऑर्डिनेट दीज आर कोऑर्डिनेट्स विद रिस्पेक्ट टू स्टैंडर्ड बेसिस, और स्टैंडर्ड बेसिस क्या है, स्टैंडर्ड बेसिस ऑफ आर थ्री आर 100, 010, 001, सो दे आर लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ स्टैंडर्ड बेसिस 1 प्लस स्टैंडर्ड बेसिस 2 माइनस स्टैंडर्ड बेसिस 3। सो आमतौर पर जब हम एक वेक्टर लिखते हैं जैसे 2, 1, 3 भी है, तो 2, 1, 3 के कोऑर्डिनेट्स हैं 2, 1, 3 रिलेटेड टू स्टैंडर्ड बेसिस, 4, 5, -2 के कोऑर्डिनेट्स 4, 5, -2 हैं रिलेटेड टू स्टैंडर्ड बेसिस, लेकिन जब हमने एक नया नॉन स्टैंडर्ड बेसिस कंसीडर किया और देखा कि 4, 5, -2 इन बेसिस वेक्टर्स का लीनियर कॉम्बिनेशन है और उसके कोफिशेंट लीनियर कॉम्बिनेशन में क्या आ रहे हैं, ये तो लीनियर कॉम्बिनेशन में कोफिशेंट आए they are called coordinates of this vector with respect to this non-standard base. This is non-standard base. So this was the thing that was missing. In some area of application where we require to use different bases of the same vector space for some reason, and this is very frequently done in economics and in physics.
So we in that situation require a mechanism with the help of which we can transform the coordinates of one vector relative to one basis to coordinates of the same vector into another basis. Hum isko kehte hain either a relation between two bases or transition from one base to another base. Transition of what? Coordinates of a vector from one base to another base. So isko maine is example ke zariye एक एग्जाम्पल के जरिए मैंने थोड़ा सा समझाने की कोशिश की है चेंज ऑफ बेसिस और रिलेशन बिटवीन टू बेसिस ऑफ द सेम स्पेस. हमारी स्पेस है आर स्क्वायर फॉर सिंपलिसिटी. यू कैन वेरीफाई दैट दिस दीज टू वेक्टर्स इन द बेसिस सेट बी द नेम्स आर यू वन यू टू द वेक्टर्स आर वन टू एंड थ्री माइनस वन. ये लीनियरली इंडिपेंडेंट भी हैं और आर टू को स्पेंड भी कर रहे हैं. इसी तरह एक और बेसिस लिया हमने टू थ्री माइनस वन फोर. इस बेसिस सेट का नाम बी प्राइम और इसके वेक्टर्स का नाम यू वन प्राइम और यू टू प्राइम. नाउ वी मे रिक्वायर टू रिप्रेजेंट एनी वेक्टर in terms of these basis vectors. The same vector may be required to be represented in terms of a linear combination of these vectors. Yahan pe agar main ek vector w lu to uske coefficient kuch aayenge aur yahan pe agar usi vector w ke linear combination banao to coefficients kuch aur aayenge. To hamara target ultimately wo study karna hai lekin uske liye mechanism develop karne ke do tareeke hain. One is the detailed one. इसीलिए मैंने सिर्फ R2 consider किया है. अगर हम relative to basis B vectors in B prime को देखें तो 2, 3 R2 का vector है और B R2 का basis है. तो 2, 3 can be written as a linear combination of vectors in B. And I can solve this system of equation in order to find out coordinates of 2, 3 relative to the bases 1, 2, 3, minus 1. And here I have got 2, 3 relative to basis B has coefficients 11 by 7 and 1 by 7, or coordinates of this vector relative to B are 11 by 7 and 1 by 7. इसी तरह B prime का जो दूसरा vector है माइनस वन फोर इसके कोऑर्डिनेट्स भी रिलेटेड टू बी निकालेंगे. माइनस वन फोर रिटन एज अ लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ दीज टू वेक्टर्स सॉल्व एंड द न्यू कोएफिशिएंट्स ऑब्टेन्ड. सो माइनस वन फोर के कोऑर्डिनेट्स रिलेटेड टू बी बेसिस आर 11 बाई 7 एंड माइनस 6 बाई 7. तो 2, 3 यानी इस बेसिस वेक्टर के कोऑर्डिनेट्स किया है, इस बेसिस वेक्टर के कोऑर्डिनेट्स किया है. एंड दीज टू वेक्टर्स मेड बाय कोऑर्डिनेट्स ऑफ यू वन प्राइम एंड यू टू प्राइम रिलेटेड टू यू वन एंड यू टू मेक अ मैट्रिक्स बाय प्लेसिंग कोऑर्डिनेट्स ऑफ फर्स्ट वेक्टर इन द फर्स्ट कॉलम, कोऑर्डिनेट्स ऑफ द सेकेंड vector in the second column, and this matrix is called transition matrix from B prime to B. What I have done, let me repeat. I obtain the coordinates of U1 prime in terms of U1, U2, coordinates of U2 prime in terms of U1, U2. So coordinates of U1 prime are this, coordinates of U2 prime are this. And using these two vectors, coordinates, I made a matrix and I call it
transition matrix from B prime to B. If I do reverse work, that means I find out coordinates of U1 in terms of B prime, coordinates of U2 in terms of B prime. Those put into the column make the inverse transition matrix. So U1 written as a linear combination of vectors in B prime and the corresponding coordinates obtained. Then U2, that is 3 minus 1, written as a linear combination of vectors in B prime, solved, and the coordinates obtained. So U1 in terms of B prime, ye coordinates are, U2 in terms of B prime, ye coordinates are. इन कोऑर्डिनेट्स पहले वेक्टर को पहले कॉलम पे, दूसरे वेक्टर को दूसरे कॉलम पे. सो दिस इज ट्रांजिशन मैट्रिक्स फ्रॉम बी टू बी प्राइम. द इंटरेस्टिंग थिंग अबाउट दिस दीज टू ट्रांजिशन मैट्रिक्स इज हम कह रहे हैं कि दे आर गोइंग दिस इज द इनवर्स ऑफ दिस एंड दिस इज द इनवर्स ऑफ दिस एंड दिस कैन बी वेरीफाइड बाई टेकिंग द प्रोडक्ट ऑफ दीज टू मैट्रिसेस ट्रांजिशन मैट्रिसेस एंड दे आर फाउंड टू बी इनवर्स ऑफ ईच अदर. Now, once I have come to know transition matrix from B prime to B and from B to B prime, I take an arbitrary vector and obtain the coordinates of this in D space B and obtain in the same way as I have done before. The coordinates of vector 5, 7 of R2 relative to basis B are 26/7 and 3/7. So coordinates of 5, 7 relative to basis this are this. Whereas in B prime, हमने इसी वेक्टर को लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ वेक्टर्स इन बेसिस बी प्राइम सॉल्व किया और उसके कोऑर्डिनेट्स निकाले. सो इन वन बेसिस वेक्टर 5, 7 के कोऑर्डिनेट्स ये हैं. इन द सेम स्पेस यूजिंग डिफरेंट बेसिस द कोऑर्डिनेट्स ऑफ 5, 7 आर 3. ये बी में है और ये बी प्राइम में. लिहाजा अगर मैं बी प्राइम से बी में जाना चाहूँ तो बी प्राइम से बी में जाने वाला ट्रांजिशन मैट्रिक्स उठाऊं और बी प्राइम में जो मुझे 5, 7 के कोऑर्डिनेट्स मिले हैं वो सामने रखूं और ट्रांजिशन मैट्रिक्स से इसको मल्टीप्लाई करूं, तो आई विल सी दैट कि मुझे इस वेक्टर के वो कोऑर्डिनेट्स जो बेसिस बी में हैं वो मिल जाएंगे. और अगर B टू B प्राइम वाले ट्रांजिशन मैट्रिक्स से B में जो कोऑर्डिनेट्स हैं W के उससे मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे कोऑर्डिनेट्स ऑफ द वेक्टर 5, 7 इन B प्राइम मिल जाएंगे. एंड दिस गिव्स अस द मीन्स ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग कोऑर्डिनेट्स ऑफ अ वेक्टर इन रिलेटेड टू वन बेसिस टू अनदर बेसिस. To obtain the transition matrix, when we have R3 and R4, it becomes more complicated. And this process, कि भाई मैं अगर R3 में काम कर रहा हूँ तो तीन वेक्टर्स हैं, तो तीन वेक्टर्स के लिए मुझे ये काम करना पड़ेगा और फिर रिवर्स के लिए फिर तीन वेक्टर्स के लिए काम करना पड़ेगा. इट विल बी लेंथी प्रोसेस. R4 में और ज़्यादा लेंथी हो जाएगा. R3 में मुझे 6 लीनियर सिस्टम सॉल्व करने पड़ेंगे, R4 में मुझे 8 लीनियर सिस्टम सॉल्व करने पड़ेंगे. एज ट्रांजिशन मैट्रिसेस आर इनवर्सेस ऑफ ईच अदर, द शॉर्ट मेथड ऑफ ऑब्टेनिंग ट्रांजिशन फ्रॉम वन बेसिस टू अनदर बेसिस इज के मैं B प्राइम से B में ट्रांजिशन मैट्रिक्स निकालना चाहता हूँ. तो जो B बेसिस है उसके
जो वेक्टर्स हैं 1, 2, 3, -1 फर्स्ट पार्ट ऑफ दी ऑगमेंटेड मैट्रिक्स, और बी प्राइम के जो बेसिस वेक्टर्स हैं 2, 3, -1, 4। गो बैक एंड सी, ये बी के बेसिस वेक्टर्स हैं, ये बी प्राइम के बेसिस वेक्टर्स हैं। इसको पहले मैट्रिक्स में रखा, फर्स्ट और फर्स्ट कॉलम एंड सेकंड कॉलम एंड दिस थर्ड कॉलम एंड फोर्थ कॉलम। इंडिकेट कर दिया कि ये फर्स्ट पार्ट जो कॉरेस्पॉन्ड्स टू बेसिस बी, यहाँ हमने इंडिकेट कर दिया दिस कॉरेस्पॉन्ड्स टू बेसिस बी प्राइम। जिस तरह हम इनवर्स निकालने का काम करते थे, इस ऑगमेंटेड मैट्रिक्स को जो दो डिफरेंट बेसिस सेट से हमने बनाया है, इसको रिड्यूस्ड इक्लॉन फॉर्म में लाइए। व्हेन बी रिड्यूसेस टू आइडेंटिटी मैट्रिक्स, बी प्राइम विल ट्रांसफॉर्म इनटू टू ट्रांजिशन मैट्रिक्स फ्रॉम बी प्राइम टू बी। सो बी प्राइम टू बी हासिल करने के लिए हमने एक सिस्टम इक्वेशन, दूसरा सिस्टम इक्वेशन, ये ट्रांजिशन मैट्रिक्स मिला। रिवर्स ट्रांजिशन मैट्रिक्स निकालने के लिए फिर हमने दो सिस्टम बनाए, एक बेसिस को लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ अदर बेसिस की दिखते और चार सिस्टम सॉल्व किए तो रिवर्स ट्रांजिशन रिवर्स हुई। लेकिन यहाँ हम अगर इस पार्ट में बी रखें, इस पार्ट में बी प्राइम रखें और रिड्यूस्ड इक्लॉन फॉर्म में ले आएँ, तो सेकेंड पार्ट ऑफ द ऑगमेंटेड मैट्रिक्स इज ट्रांजिशन फ्रॉम बी प्राइम टू बी। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में बी प्राइम को पहले रखें और बी को बाद में रखें और रिड्यूस कर दें इक्लॉन फॉर्म में, रिड्यूस्ड इक्लॉन फॉर्म में, तो सेकेंड पार्ट विल बिकम द ट्रांजिशन मैट्रिक्स फ्रॉम बी टू बी प्राइम। Varisha, I really appreciate your presence, and please do interrupt wherever there is something complicated or confusing, because your answers will help your answers and your questions. Sir, आप ये बता सकते हैं कि ये relation between जहाँ से आपने start किया relation between two bases, तो ये हम करते क्यों हैं? Relation क्यों बनाते हैं? हम सिस्टम इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं। आर्बिट्री सवाल कर रहा हूँ मैं। आपको मेरा क्वेश्चन समझ आया? बिल्कुल बिल्कुल समझ में आ गया। आप ही चाह रही हैं मैं आपको ये बताऊं कि चेंज ऑफ बेसिस ये ट्रांजिशन मैट्रिक्स जो मैंने अभी डिस्कस किया ये क्यों किया है, इसका क्या फायदा है ना? जी, तो आपके सवाल के जवाब में मैं सवाल पूछ रहा हूँ कि हमने इक्लॉन फॉर्म क्यों पढ़ा था, एक मैट्रिक्स की इक्लॉन फॉर्म कैसे निकालते हैं? इन्वर्स कैलकुलेट करने के लिए, इन्वर्स के लिए भी, सिस्टम इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए, तीन मेजर थिंग डिटरमिनेंट निकालने के लिए इक्लॉन फॉर्म की। So we learn something over which we build up other methods. So ये जब मैंने बात डिस्कस करनी शुरू की थी, थैंक यू फॉर दिस क्वेश्चन, और मैंने कमेंट किया था, लिखा नहीं है, किताबों में पढ़े हैं आप तो आप। अच्छा, मैं ये कोई भी टीचर ये अज्यूम करता है कि जो हम टेक्स्ट बुक जिसको फॉलो कर रहे हैं, जिसकी एक्सरसाइज डिस्कस करते हैं, तो हम जो एक्सरसाइज कहते हैं सिर्फ वो करना काफ़ी नहीं है। जब मैं ये डिस्कस कर रहा हूँ चेंज ऑफ बेसिस, तो ज़रा किताब में भी खोल के देखो चेंज ऑफ बेसिस, मैंने उसी की एग्जांपल से नहीं, ये उसकी एग्जांपल नहीं है, ऐसी मैंने आर्बिट्री एग्जांपल बना ली, तो उसमें पढ़ो कि वो क्या कह रहा है एंड देयर यू विल फाइंड मोर डिटेल। मैंने ये कमेंट किया था कि देर आर different areas of studies like economics and physics where
you're working in the same vector space and you are using multiple basis sets of the same vector space. और ये बात हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस की थी कि एक वेक्टर स्पेस के कई बेसिस सेट हो सकते हैं. अगर हम एक बेसिस में काम कर रहे हैं तो जो भी वेक्टर हमारे पास आएगा, हमारे पास उस वेक्टर के कोऑर्डिनेट्स रिलेटिव टू दैट बेसिस है. फॉर रीजंस दैट अराइज इन प्रॉब्लम सॉल्विंग इन फिजिक्स और इकोनॉमिक्स, मुझे वो कोऑर्डिनेट्स of a vector related to one basis are required to be transformed to coordinates of the same vector in another basis and yet another basis. So we are sort of transitioning from we are in the same space, but the space representation is and can be done using different bases. मैं दिस से दो बेसिस लिए, मल्टीपल बेसिस हो सकते हैं एंड मल्टीपल बेसिस आर रिक्वायर्ड इन सम एरियाज ऑफ स्टडी एंड ऑफ कोर्स दैट आर एट ग्रेजुएट लेवल. ये यानी अगर तुम इकोनॉमिक्स या फिर इसकी बात कर रही हो तो जैसे कि मैंने कहा अंडर ग्रेड लेवल पर शायद ये सामने ना आए, लेकिन ग्रेजुएट लेवल पर जाके एंड रिसर्च में ऐसी चीज़ें आती हैं. सो वी हैव जस्ट touch this idea. इस idea के जो पहला part था वो ये था कि मैं एक vector space है मेरे पास, एक तो standard basis होगा 1 0 0 0 1 0 0 0 0 0 blah blah kind, एक standard basis होगा. वो standard base जो है वो तो हम तंग नहीं करता. मेरा जो standard base है, मैं कोई vector लूँ 4 1 5 -2 R4 का वेक्टर है तो रिलेटिव टू स्टैंडर्ड बेसिस 4E1 प्लस 1E2 प्लस 5E3 प्लस -2E4 ये रिप्रेजेंटेशन आ गई स्टैंडर्ड बेसिस में. बट फॉर सम रीजन आई एम नॉट वर्किंग इन स्टैंडर्ड बेसिस. सो इफ आई एम नॉट वर्किंग इन standard basis, I will be working in some non-standard basis where I will require first the representation of the vector in this basis. सही है, समझ आ गया. Thank you. So मैं non-standard basis and for some reason I have another non-standard basis and I want to go from one non-standard basis representation to another non-standard basis representation. So besides what we are learning, we are putting those things that we have learned to work to learn more things. That is an important aspect. Once you know and you come across in your higher studies how transition matrices are required, in what situation they are required, and there you will learn ke bhai inki kya kya significances hain. Acha yahan kuch 4.4 exercise ke questions discuss kiye hain. In words, explain why the following set of vectors are not bases for indicated vector spaces. So, मैंने last time discuss किया था शायद ये R2 में तीन vectors bases क्यों नहीं हो सकते, इसलिए कि हमने we learned that सिर्फ दो linearly independent vectors हो सकते हैं R2 में. अगर मैं तीसरा vector लिया तो वो तीन वेक्टर्स का सेट R2 में लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट नहीं बनाएगा. सो दिस सेट कैन नॉट बी बेसिस. इन R3 दो वेक्टर्स जो हैं वो लीनियरली इंडिपेंडेंट तो हो सकते हैं लेकिन पूरे R3 को एक्सपेंड नहीं करते, ब्ला ब्ला काइंड ऑफ थिंग. व्हिच ऑफ द फॉलोइंग सेट्स ऑफ वेक्टर्स आर बेसिस फॉर R2. तो मैंने यहाँ इस पे टिक लगाया हुआ कि ये है बेसिस R2 में दो वेक्टर
लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे। अगर जीरो वेक्टर हमारे सेट में शामिल है तो वो लीनियरली इंडिपेंडेंट नहीं होगा और बेसिस फॉर्म नहीं करेगा। जो वेक्टर्स एक दूसरे के मल्टीपल नहीं हैं वो आर टू में बेसिस फॉर्म करेंगे। Which of the following sets of vectors are bases in R3? पहले दोनों जो है लीनियरली इंडिपेंडेंट है, तीसरा लीनियरली इंडिपेंडेंट नहीं है। इसको मैंने वर्कआउट नहीं किया था, लिहाजा छोड़ दिया था। पॉलीनोमियल्स के कुछ बातें मैंने डिस्कस की यहाँ पर। पॉलीनोमियल्स में जो कांस्टेंट कोफिशिएंट ऑफ एक्स और कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर जो है इनसे मैट्रिक्स बनाते हैं, उसका डिटरमिनेंट लें। अगर तीन पॉलीनोमियल P2 के दिए हुए हैं तो डिटरमिनेंट बन सकता है। अगर नॉन जीरो है तो ये पॉलीनोमियल्स लीनियरली इंडिपेंडेंट है। बी को मैंने किया नहीं, आप कर सकते हैं। सी को मैंने चेक किया, ये भी लीनियरली इंडिपेंडेंट था। डी को मैंने चेक नहीं किया, नीचे चेक किया है, ये भी लीनियरली इंडिपेंडेंट है। तो आई हैव वेरीफाइड दिस। फंक्शन स्पेसेस में लेट पी बी स्पेस स्पैन बाय दीज थ्री वेक्टर। अच्छा साहब, साथ में कहा जा रहा है कि ये साबित करो कि ये बेसिस नहीं है। बी इज सम स्पेस स्पैन बाय दीज थ्री वेक्टर और साथ में कहा जा रहा है show that these vectors do not form a basis of B. So, independence check karne ke liye Wronskian istemal karte hain. Agar main Wronskian lu first row functions, second row functions ke derivative, third row functions ke second derivative. Isko simplify karu to is aa gaya zero. To ye linearly independent nahi hai. They are linearly independent and that is why they don't form the basis. Together, find the basis of this space spanned by these three vectors. तो मैंने ये सजेस्ट कर दिया है कि सिर्फ साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर ले लें तो ये बेसिस फॉर्म करेंगे जिस वेक्टर स्पेस को ये तीन मिल के कर रहे हैं, और इनका लीनियर इंडिपेंडेंस रॉन्सकिन से चेक होगा। एंड व्हाट वेक्टर्स आर स्पैन्ड बाय देम, आई एम लीविंग दिस फॉर your exercise. Seventh question में कहा गया coordinates निकालें W के related to जो भी basis दिए हैं। So we have discussed this today. W is written as a linear combination of U1 and U2 और system solve करके इसको आप वेरीफाई कर सकते हैं। इसको ये हाँ, ये चूंकि स्टैंडर्ड बेसिस वेक्टर हैं लिहाजा W इज रिटन एज सिंपली 3 × U1 − 7 × U2। लेकिन U1 U2 जो है ये स्टैंडर्ड बेसिस नहीं है, तो आपको ये सॉल्व करना पड़ेगा। ए और बी निकालने पड़ेंगे और ए और बी के जो कॉम्पोनेंट, ए और बी जो नंबर्स आएंगे, दे विल बी द कोऑर्डिनेट्स ऑफ 1 1 रिलेटेड टू दिस बेसिस। फिर आर्बिट्री वेक्टर दिया हुआ है, उसके कोऑर्डिनेट्स निकालने में कह रहे हैं, तो हमने लीनियर कॉम्बिनेशन ए बी इज इक्वल टू x 1 1 y 0 2 रख के हमने सिस्टम सॉल्व किया। ये कॉलम एक्स का, ये कॉलम वाई का। इस सिस्टम को सॉल्व किया तो पता लगा एक्स इक्वल टू ए और वाई इक्वल टू बी माइनस ए अपॉन 2 आ गया। इसका मतलब वेक्टर ए बी जो है आर्बिट्री वेक्टर, उसके कोऑर्डिनेट्स रिलेटिव टू बेसिस 1 1 एंड 0 2 आर दी। क्वेश्चन नंबर 8 इज एग्जैक्टली सेम एज द प्रीवियस वन, के आपके पास सेम बेसिस दिए हुए और डिफरेंट वेक्टर्स और कोऑर्डिनेट्स निकालने को कहा गया।
here the same problem in R3. So if you want to say, for example, consider this one. A direct result will be direct matrix that I can write down V1 first component 1, V2 the first component 2, V3 the first component 3 is equal to V the first component 0, 2, 3, minus 1. 0, 0, 3, 3. And AV1 plus BV2 plus CV3 is equal to 2 minus 1, 3 becomes this system, which is already in echelon form. And I can write down C directly from third row. C is equal to 1. B is equal to minus 1, right side constant, minus 3 times C, which is 1, divided by this coefficient 2. So that comes out to be minus 1, minus 3, minus 4, divided by 2, minus 3. And what A will be? 2 minus 3 times C, minus 2 times B, which is minus 2. So 2 minus 3 is minus 1, plus 4 is equal to 3. So vector, ye jo hai, iske coordinates aa gaye, kya? 3, minus 2, aur 1. Agar main isko base, S kaha hai na basis. So in S, इस वेक्टर के कोऑर्डिनेट जो है वो 3 माइनस 2 1 है. 2 माइनस 1 3 स्टैंडर्ड बेसिस में इसके कोऑर्डिनेट्स हैं और 3 माइनस 2 1 इसके कोऑर्डिनेट्स हैं इस बेसिस पे. सिमिलरली यू कैन फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस रिलेटेड टू दिस बेसिस. दिस यहाँ नंबर बड़े अच्छे थे, यहाँ नंबर बड़े टेढ़े हैं, ज़्यादा ये कंप्यूटेशन इतनी सिंपल नहीं होती. So I've been working out these problems, worked out these problems, and कुछ प्रोनामियल के हैं और एक ये. वेलकम हफ्सा, थैंक यू फॉर कमिंग, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग. 10th B, P1, P2, P3. ये कहा है कि रिलेटिव टू बेसिस दिस इस पॉलीनोमियल के कोऑर्डिनेट्स निकालें. तो पॉलीनोमियल P इज इक्वल टू AP1 प्लस BP2 प्लस CP3 एंड वी हैव टू फाइंड ABC व्हिच विल बी द कोऑर्डिनेट्स ऑफ P. अच्छा ये बता दूं कि कोऑर्डिनेट्स व्हेन आई राइट डाउन अ पॉलीनोमियल P2 तो इन जनरल इट इज ऑफ द फॉर्म दिस. इसके स्टैंडर्ड बेसिस जो हैं वो 1x x2 हैं. सो कोऑर्डिनेट्स विद रिस्पेक्ट टू स्टैंडर्ड बेसिस ABC. तो मैं कोई पॉलीनोमियल 2 - 3x प्लस x2 तो कोऑर्डिनेट जो है इसके 2 - 3 1. अगर मैं पॉलीनोमियल लिखूं 2 + x2 तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? रिलेटिव टू स्टैंडर्ड बेसिस 2 - 0 - 1. वेरी गुड. सो पॉलीनोमियल का एक सवाल, ये दो कैसे गायब हो गए हमसे? ओके, हमने इस पॉलीनोमियल के कोऑर्डिनेट्स निकालने रिलेटिव टू P1, P2, P3. हमने लीनियर कॉम्बिनेशन लिखा, लीनियर कॉम्बिनेशन लिख के हमने लेफ्ट हैंड साइड पे कांस्टेंट टर्म
एक्स की टर्म, एक्स स्क्वायर की टर्म अलग की, दोनों साइड्स पे हमने कंपेयरिंग कोफिशिएंट्स किया, ए प्लस बी इज इक्वल टू टू, ए प्लस सी इज इक्वल टू माइनस वन एंड बी प्लस सी इज इक्वल टू वन। निकालने हैं हमको ए बी सी। ये जो लाइन लिखी हुई है इससे फिर हमने एक और सिस्टम और इक्वेशन बनाया, इस इक्वेशन से 1102, इस इक्वेशन से सॉरी ये मैंने कुछ गड़बड़ की, 1102 फिर 101 माइनस वन फिर 0111, ये सिस्टम इक्वेशन बन गया जिसमें पहला कॉलम ए का, दूसरा बी का, तीसरा सी का। और ए बी सी जो है वो असल में यहाँ इन पॉलीनोमियल के इन पॉलीनोमियल्स के कोफिशिएंट है। इस सिस्टम को सॉल्व किया, सॉल्व करने के बाद पता चला साहब कि सी की वैल्यू माइनस वन आई, बी की वैल्यू टू आई, ए की वैल्यू जीरो आई। सो सॉल्विंग दीज इक्वेशंस वी हैव ऑब्टेन द वैल्यूज ऑफ ए बी सी, ए बी सी यहाँ पे रखा ए जीरो, यहाँ पे रखा बी टू, यहाँ पे रखा सी माइनस वन। इसको सिंप्लीफाई किया और देखा कि पी आया कि नहीं आया, पी क्या था टू माइनस एक्स प्लस एक्स स्क्वायर आ गया। दैट मीन्स हमने कोऑर्डिनेट्स ऑफ टू माइनस एक्स प्लस एक्स स्क्वायर रिलेटिव to given basis are what? A की value 0, B की value 2 और C की value minus 1. जबकि in standard basis इसके coordinates 2, minus 1, 1 है, लेकिन गिवन बेसिस में 0, 2, -1। वो कौन से नंबर हैं जिनको मैं गिवन पॉलीनोमियल से मल्टीप्लाई करके ऐड करूं तो मेरा रिक्वायर्ड पॉलीनोमियल आ जाए। फिर मैंने मैट्रिसेस में भी एक प्रॉब्लम सॉल्व की है कि ये मैट्रिक्स जो है इन चार का लीनियर कॉम्बिनेशन है, तो इन चार का लीनियर कॉम्बिनेशन बनाया, इक्वेशंस बनाई, तो सॉल्व किया, सॉल्व करके ए बी सी डी की वैल्यूज़ निकाली और लीनियर कॉम्बिनेशन ए की वैल्यू माइनस वन आई, बी की वैल्यू वन आई, सी की वैल्यू माइनस वन आई, डी की वैल्यू थ्री आई। अब इनको यहाँ रख के देखा, सॉल्व किया, सिंप्लीफाई किया कि बाकी ये आ रहे हैं। सो कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस मैट्रिक्स रिलेटेड टू दिस बेसिस आर माइनस वन, 1, -1, 3। तो कोऑर्डिनेट्स वाली एक्सरसाइज जो है ये यहाँ तक काफ़ी है, बहुत है। ये किसी आर्बिट्री बेस में किसी भी वेक्टर ऑफ द स्पेस के कोफिशिएंट्स निकालना या कोऑर्डिनेट्स निकालना, इस आइडिया को हमने जनरलाइज किया। 4.5 for any given homogeneous system equation, AX is equal to 0, there can be two situations, only trivial solution, and trivial solution means only 0, 0, 0 vector. Non-trivial solution, and we can have what we call solution space. अच्छा, एक बात ये बताओ कि लास्ट लेक्चर से क्या ये याद है कि अ वेक्टर दैट कंटेन्स ओनली जीरो वेक्टर इज इट अ सब स्पेस और नॉट? हो सकता है कंडीशन सैटिस्फाई कर रहा है, बाकी भी चेक। हाँ बिल्कुल, नहीं ये हमने सॉर्ट ऑफ एग्जाम के तौर पर लास्ट टाइम डिस्कस किया था, लेकिन अगर जीरो वेक्टर को किसी और वेक्टर के साथ मिला के तुम बेसिस बनाना चाहो, ये तो सब स्पेस है, मगर अब गड़बड़ हो जाएगी, ये वेक्टर्स लीनियरली इंडिपेंडेंट नहीं रहेंगे।
जीरो वेक्टर अकेला लीनियरली इंडिपेंडेंट है, है या नहीं? लीनियर इंडिपेंडेंट अगर मैं R3 में काम कर रहा हूं, डू वी हैव? नहीं नहीं सर सर, जीरो वेक्टर के बारे में कुछ और बात की थी मैंने, गड़बड़ करी। I consider that again. We consider system of homogeneous equations. In case of non-trivial solution, we can have what we call solution space. Zero vector only is of course solution and form a solution space, because zero plus zero is zero, and any scalar into zero is zero. Oh yes, all the axioms are satisfied. और ये है, लेकिन ये basis भी है, linear independent भी है, पूरी conditions भी satisfy कर रहा है, usual vector addition और scalar multiplication में है। लेकिन zero अगर किसी और finite set में शामिल हो तो उस finite set का सत्यानाश कर देता है कि फिर वो linearly independent नहीं रहता। बात छेड़ी है तो मैं R2 में मुझे चेक करना है कि ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है कि नहीं। अब जो बना मैट्रिक्स वो क्या है? वो है 0 0 1 1 0। And that gives me what? 0 0 0 1 0 0 0 0. What do I get? I don't have a leading element in the first column, so that means A is equal to S, and S can be any real number. Iska matlab non-trivial solution possible hai. जब नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन पॉसिबल है तो अब लीनियरली इंडिपेंडेंट नहीं रहे। वैसे भी स्क्वायर मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट जीरो है, तो ये मैंने लास्ट टाइम डिस्कस की थी बात, याद आ गई। एनीवेज, क्वेश्चन नंबर 1 to 6 कहता है फाइंड अ बेसिस फॉर द सॉल्यूशन स्पेस ऑफ द होमोजेनियस सिस्टम। तो दिस इज नथिंग न्यू। अगर आपके पास नॉन होमोजेनियस होमोजेनियस सिस्टम जो है आप सॉल्व करें, एक फ्री पैरामीटर आए तो वन डायमेंशनल सॉल्यूशन स्पेस आएगी। इफ समहाउ यू फाइंड फॉर एग्जांपल इन क्वेश्चन नंबर 2 जो मैंने यहाँ सॉल्व किया था, तो x1 x2 x3 x4 फोर अननोन्स हैं, दो इक्वेशन है, होमोजेनियस सिस्टम है। सॉल्व किया, लीडिंग एलिमेंट सिर्फ x1 और x2 के कॉलम में मिला, तो x3 एंड x4 आर फ्री पैरामीटर्स। दैट मीन्स सॉल्यूशन स्पेस विल हैव दिस काइंड ऑफ वेक्टर्स। तो ये जो फ्री पैरामीटर्स के कोफिशिएंट वेक्टर्स हैं, ये सॉल्यूशन स्पेस की बेसिस बनती हैं, और जितने वेक्टर्स हैं इस बेसिस में, दैट इज अ डायमेंशन। दिस इज एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन जिसके लिए मैंने कहा है कि आप लुक करें। मुश्किल सवाल मैंने आपके लिए छोड़ दिया, आसान वाला सवाल मैंने खुद किया और रिड्यूस करके हम आए। और ओनली ट्रिवियल सॉल्यूशन, सो नो बेसिस, नो बेसिस, जीरो डायमेंशन। इट इज अ वेक्टर स्पेस without a basis, zero dimension. So this is a tricky question, and I think I stop discussing these solutions, because mujhe ek do cheeze jo aaj maine discuss ki hain to repeat karna padega, aur jo maine agla topic shuru kiya tha, मैंने मतलब लास्ट लेक्चर के जो गैप्स थे उनको आज फिल किया है। और स्पेसेस एसोसिएटेड विद मैट्रिक्स, उसमें हम
ये जो है होमोजेनियस सिस्टम के सिलसिले में जो सवाल आ रहे हैं इनको हमने दोबारा देखना है। तो मैं यहाँ रुक जाता हूँ, काफ़ी डिस्कशन हो गया एंड इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हम इस चैप्टर को कंक्लूड करने की कोशिश करेंगे। इसमें दो मेजर टॉपिक्स रह गए हैं, एक जो मैंने स्टार्ट कर दिया था स्पेसेस एसोसिएटेड विद मैट्रिक्स, एक रो स्पेस होती है, कॉलम स्पेस, एक नल स्पेस होती है। इसके अलावा इस चैप्टर में जो चीज़ अहम है हमने करनी है वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। आज की डिस्कशन में हमने एक ही वेक्टर स्पेस की दो डिफरेंट बेसिस कोऑर्डिनेट्स ऑफ वेक्टर इन वन बेसिस रिलेटेड टू वन बेसिस उसको ट्रांसफॉर्म करना कोऑर्डिनेट्स ऑफ द सेम वेक्टर इन द अदर बेसिस, सो दैट इज ट्रांजिशन फ्रॉम वन बेसिस टू अनदर बेसिस। जबकि मैं जिस टॉपिक का जिक्र कर रहा हूँ कि जो इस चैप्टर का मैं लास्ट कंसीडर करूँगा, दैट इज हाउ वेक्टर्स आर ट्रांसफॉर्म फ्रॉम वन स्पेस टू अनदर स्पेस। हाँ, वहाँ ये ज़रूर होगा कि ट्रांसफॉर्मेशन हम कर रहे हैं कि नेचर क्या है, लीनियर है या नहीं है। अगर लीनियर है तो अब लीनियर होने के बाद रिलेटेड टू स्टैंडर्ड बेसिस है कि नॉन स्टैंडर्ड बेसिस। सो लेट मी स्टॉप टुडेज डिस्कशन। वरीशा, एनी अदर क्वेश्चन और कमेंट यू वांट टू मेक? नो सर, थैंक यू। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद मी। और थोड़ा सा मुझे एहसास हुआ कि मैंने सिर्फ कुर्सियों को नहीं पढ़ाया, कोई एक शख्स था जो सुन रहा था, बाकी लोग रिकॉर्डिंग देख लेंगे आई होप। आई एम नॉट, जब मैं चेक करता हूँ अपना यूट्यूब का डेटा तो मुझे